वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, पहले आप देखें ये वर्लपूल का माइक्रोवेव। आपने देखा इस माइक्रोवेव में रेडिएशन के कारण बहुत ज़्यादा ब्लास्ट हो रहा है, जिसके कारण इसकी माइक का शीट तक जल चुकी है। आइए आज इसकी रिपेयर का पूरा प्रोसेस आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हम इसका बैक कवर उतारते हैं। इसके बैक साइड और साइड में स्टील स्क्रू लगे होते हैं। पहले उनको सबको रिमूव करेंगे, फिर ये अंदर का सिस्टम सब बाहर आएगा। मैग्नेट्रॉन खोलने से पहले हमने इसका थर्मोस्टेट खोला है। फिर इसमें किसी में 4 होते हैं, किसी में 3 होते हैं मैग्नेट्रॉन के स्क्रू लगे होते हैं। ये सब स्टील स्क्रू ही होते हैं जो बॉडी के साथ अटैच होते हैं। फिर इसकी बैक साइड पे एक इसका जैक लगा होता है, जिससे इसको करंट मिलता है, वो भी हाई वोल्टेज का करंट, डीसी 3000 से 5000 वोल्ट। ये इसका पुराना मैग्नेट्रॉन, आप देख सकते हैं इसकी टिप बिल्कुल जल चुकी है, जिसके कारण ये शॉर्ट होने के कारण बहुत ज़्यादा ब्लास्ट कर रहा था। ये देखिए इसकी माइक का शीट तक जल चुकी है। तो अब हम इसमें नया मैग्नेट्रॉन लगाएंगे। ये नया मैग्नेट्रॉन आप देख सकते हैं, पुराना वाला मैग्नेट्रॉन जिसकी टिप बिल्कुल जल चुकी है। इसमें अलग अलग नंबर के मैग्नेट्रॉन होते हैं। इसमें हमने 214 नंबर लगाया जो इसका ओरिजिनल है। 218, 219, 246, 261, 210 अलग अलग नंबर, अलग अलग फिटिंग के हिसाब से इनके मैग्नेट्रॉन आते हैं। बट हमें पुराना ओरिजिनल जो इसमें लगा है उसी के हिसाब से लगाना होता है। अलग डिफरेंट नंबर का इसमें नहीं चलेगा, क्योंकि इनकी लीटर के हिसाब से कैपेसिटी होती है, उसी के हिसाब से ये हीट प्रोड्यूस करते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने इसका जैक लगाया। बहुत सावधानी से इसको हमें लगाना होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हाई वोल्टेज करंट होता है। मैग्नेट्रॉन हमारा फिट हो गया। अब हम इसकी माइका शीट लगाएंगे। माइका शीट लगानी बहुत ज़रूरी होती है। अगर ये ख़राब हो या ना लगाएं तो इसकी फिर से रेडिएशन शॉर्ट करेगी और फिर से ब्लास्टिंग होगी और अपना मैग्नेट्रॉन ख़राब हो जाएगा। ये बहुत स्पेशल मटेरियल होता है, इसको बहुत सावधानी से कटिंग करना पड़ता है, क्योंकि सब अलग अलग साइज़ की माइका शीट होती है। ये हमने सावधानी से इसको कटिंग करके पूरा साइज़ फिट कर दिया। अब हम इसकी फाइनल टेस्टिंग के लिए इसको चला के देखेंगे। मैंने इसमें पानी मग में भर के रखा है। पहले हम इसका बैक कवर लगाएंगे, क्योंकि सावधानी रखना बहुत ज़रूरी है। जब मैग्नेट्रॉन में करंट ज़्यादा हो, 3000 से 5000 डीसी करंट होता है, बहुत डेंजरस है। हम इसका बैक कवर लगा के इसको ऑन करेंगे। अब मैंने इसको 1 मिनट का टाइमर दिया है। अब आप देखिए, इसमें किसी भी तरह की कोई ब्लास्टिंग, किसी भी तरह की कोई स्पार्किंग नहीं हो रही, और ये माइक्रोवेव बिल्कुल सही से काम कर रहा है। देखिए दोस्तों, मैं इसका डोर खोल के आपको चेक कराऊंगा कि पानी अच्छे से गर्म हो गया है और 1 मिनट का टाइमर पूरा हुआ। देखिए दोस्तों, पानी पूरी तरह से गर्म हो गया है और ये माइक्रोवेव बिल्कुल ठीक हो गया। थैंक यू दोस्तों, आपने मेरी इस वीडियो को भी देखा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू सो मच।